दोस्तों, आपके अपने चैनल उत्तम भोजन में आपका स्वागत है। हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं हरी मिर्चों का अचार। और ये अचार इतना बढ़िया बन के तैयार होता है और आप इसे पूरे साल भर के लिए इसे स्टोर कर सकते हैं। और जब आपका मन चाहे तो आप इसे खा सकते हैं किसी दाल चावल के साथ या पराठे के साथ में, किसी के साथ में भी इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा जाता है। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए आपको 250 ग्राम मिर्चें लेनी है। अच्छे से उसे साफ़ कर देना है और उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए और उसके डंठल उतार देने हैं आपको। और अब आपको क्या करना है, इसमें से बीच में से ऐसे कट कर देना है। आप इसे कैंची की मदद से भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अब सबसे पहले हमने यहाँ पर एक पैन गैस पे चढ़ा दिया है और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे 2 बड़े चमचे सौंफ, 1 बड़ा चमचा मेथी दाना, 1 बड़ा चमचा जीरा और 2 बड़े चमचे हम यहाँ पर डाल देंगे काली राई। और फिर आपको क्या करना है, इसे अच्छे तरीके से रोस्ट कर देना है। मतलब हमें ये सारे जो मसाले हैं वो भून लेने हैं। और हमें इसे, सबसे बड़ी बात यह है कि इसे आपको एकदम स्लो फ्लेम पे करना है। बिल्कुल भी आप इसे फास्ट फ्लेम पे ना करिए, नहीं तो क्या होगा, आपके जो मसाले हैं वह जल जाएंगे और वह जब हम पीसेंगे और उसको अचार में डालेंगे तो वह, उसका जो टेस्ट है वह काफ़ी कड़वा कड़वा आएगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि जो हमारे मसाले हैं ऑलमोस्ट भुन चुके हैं। और 2 मिनट से ज़्यादा आपको नहीं भूनना है, बस सिर्फ 2 मिनट करके आपको इसे अच्छे तरीके से भून के इसे ठंडा करने के लिए रख देना है। और अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों, मुझे आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर हो सके तो आप मेरा वीडियो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कीजिए। तो अभी यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और आपको आधा कप यहाँ पर सरसों का तेल ले लेना है और उसे अच्छे तरीके से उसमें से धुआं निकाल देना है। और धुआं निकालने के बाद आप इसे ठंडा कर लीजिए। और बस सरसों के तेल की से यही बात होती है कि उसमें अच्छे से आपको धुआं निकालना है, क्योंकि एक स्मेल होती है वो चली जाती है। तो अब ये जो हमारा मसाला जो हमने भुना था वो ठंडा हो चुका है और आपको इस मसाले को दरदरा पीस लेना है। तो अब हमारा ये अचार का मसाला तैयार है। तो अब हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर जो हरी मिर्चें रखी थी स्लिट करके, उसमें हम डाल देंगे मसाले। 1 छोटा चमचा हल्दी पाउडर, 1 बड़ा चमचा यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च का जाएगा और आधा छोटा चम्मच इसमें हींग जाएगी। और 1 बड़ा चम्मच हम डाल देंगे इसमें कलौंजी का और 1.5 बड़े चम्मच हम इसमें डाल देंगे नमक, जिससे कि यह बिल्कुल भी अचार ख़राब ना होगा। और उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पर अचार का मसाला जो हमने भुन के पीस के बनाया है। और आपको क्या करना है, इसे एक बार अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। और अब मैंने यहाँ पर डाले हैं 5 बड़े चम्मच विनेगर के, जो कि है सफ़ेद विनेगर। और इससे क्या होगा, जो हमारा अचार है काफ़ी टाइम तक ये हम इसे स्टोर कर सकते हैं विनेगर डालने से। और अब हम डाल देंगे ये जो हमारा तेल था, हल्का सा आप इसे कोसा कर लीजिए, मतलब वार्म कर लीजिए, बहुत ही कम ज़्यादा, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। और आपको इसे अच्छे तरीके से इसमें मिक्स कर देना है, ताकि ये पूरी जो मिर्चें हैं वो मसाले हैं पूरे अच्छे से कोट हो जाएं और इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। फ्रेंड्स, आपको सिर्फ इस बात का ख्याल रखना है कि जब आप इसे जार में भरें तो आप उसमें बिल्कुल भी ख़राब चमचा ना डालें, गीला चमचा ना डालें। और इस अचार को जैसे कि कभी भी अच्छे चमचे से निकालें और इसे बिल्कुल भी पानी नहीं जाना चाहिए। बस आप इसे 2 दिन तक अगर आप धूप में रखेंगे तो यह अचार जल्दी से बन के तैयार हो जाएगा, नहीं तो ये ऐसे भी 2-3 दिन में बन जाता है और काफ़ी टेस्टी बन के तैयार होता है। आप इसे ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको मेरा अचार की रेसिपी कैसे लगी। अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हो तो आप मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।